तो कितना चलेगा पैड अभी? बहुत चलेगा। हाँ बहुत चलेगा ना, क्योंकि मेरा ब्रेकिंग कैसे है, बाकी लोग कैसे ब्रेक पे ज़्यादा जोर देते ना, मैं गियर पे ज़्यादा कंट्रोल करता हूँ, ब्रेक कम करता हूँ। बहुत चलेगा ऐसा गियर पे कंट्रोल करते तो मतलब कोई लोग क्या रहते हैं गियर पे नहीं कंट्रोल करता, ज़्यादा करके ब्रेक पे ब्रेक ही मारता है। मैं वैसे नहीं करता, मैं दोनों करता हूँ, ब्रेक कम गियर पे कम।